ये आवाज है उन हजारों मोरों की जिनका घर उजाड़ा जा रहा है। हैदराबाद के लंग्स कहे जाने वाले कंची गाची बोली 400 एकड़ फॉरेस्ट लैंड को जेसीबी से हटाया जा रहा है क्योंकि गवर्नमेंट वहाँ पर बिल्डिंग्स बनाना चाहती है और जिसके वजह से 450 स्पीसीज का घर उजाड़ा जाएगा, जिनमें से कुछ एंडेंजर्ड भी हैं। ये सिर्फ हैदराबाद की कहानी नहीं है। देश में 13,000 वर्ग किलोमीटर यानी 10 दिल्ली जितना फॉरेस्ट एरिया खतरे में है। ऊपर से देश में हीट वेव और क्लाइमेट चेंज से आए डिजास्टर एक अर्जेंट क्राइसिस है। क्या अपने स्वार्थ के लिए इनका घर तबाह करना जरूरी है? और इनका ही क्यों? ये पेड़ नहीं रहे तो हम कौन सा चैन से जीने वाले हैं? शेयर दिस वीडियो एज मच एज पॉसिबल।